चलो बच्चे चलते हैं, देखो चिड़ियाघर चलते हैं अब। चलो बच्चे चलते हैं चिड़ियाघर। नहीं। ओ ये क्या है? ये हिरन है। चलो अब दूसरा वाला देखते हैं क्या कौन सा जानवर है। ओ ये तो गाय है। और देखते हैं जानवर क्या कहाँ है। एक ये है ये बकरा है, देखो घास खा रहा है ये छोटी छोटी। इसके पास में ये मुर्गा है, चुग रहा है। ओ माय गॉड, यहाँ तो ऊँट भी है, ये देखो कितना प्यारा ऊँट है। अब चलते हैं अगले जानवर के पास में, कौन सा है? ओ यहाँ पे तो हाथी भी है। ये क्या कर रहा है? ओ इस पर से फल खा रहा है, ये देखो। ओ माय गॉड, ये तो गीदड़ है, ये देखो कितना प्यारा लग रहा है। ये जंगल में है जानवर। अब चलते हैं अगले जानवर के पास में। अरे ये क्या है भाई? ओ ये तो लोमड़ी है, ये देखो कितना खतरनाक लग रहा है ये ब्लू कलर का। चलो अब हिरन के पास में चलते हैं। ये है हिरन। चलो चलते हैं अगले जानवर के पास। ओ ये क्या है? ये तो लंबी लंबी टांगों वाला जिराफ है, ये देखो कितना प्यारा लग रहा है, पीले कलर का। ये घास में खड़ा है। देखो बच्चों, ये पानी में रहने वाला जानवर है, इसे पता न क्या कहते हैं, मैं भूल गया हूँ। तो कितना प्यारा लग रहा है ये। चलो चलते हैं शेर के पास में। ओ शेर है, ये तो शेर की मौसी है, देखो कितना प्यारा लग रहा है। ये काय पे खड़ा है? पत्थर पे। ये देखो कितना मस्त लग रहा है पीले कलर में। चलो चलो अब अगला जानवर देखते हैं। ओ ये तो दो शेर हैं, इन जानवरों को खा जाएंगे ये। देखो कितने भूखे लग रहे हैं। इस टाइम बाउंड्री में बंद हैं, वो ये खुल ना जावे। चलो देखते हैं। वो तो बच्चे हैं, कोई समझदार है जो बहुत गौर से सुनेंगे। खाली उन आवाज़ और वो चीनी। देखो अगले जानवर। चलो भागो यहाँ से, ये शेर हमला कर देगा मुझ पर भी। जल्दी भागो जल्दी। कितना मस्त जानवर है यहाँ तो। ये है चिड़ियाघर, इसमें आपको सभी जानवर देखने को मिलेंगे। और इसमें तो ट्रेन भी है, ये देखो इसमें ट्रेन भी आती है।